अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का डेली साइफ़र कोड यानी 9 जुलाई का डेली साइफ़र कोड जो है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आज का डेली साइफ़र कोड जो है वो है डेग यानी DAG। सबसे पहले हमने डी लिखना है। डी के लिए सबसे पहले हमने एक डैश लिखना है, फिर डॉट लिखना है और फिर एक और डॉट लिखना है, तो हमारे पास डी लिख जाएगा। इसके बाद हमने ए लिखना है। ए के लिए हमने एक डॉट लिखना है और एक डैश लिखना है, तो हमारे पास ए लिख जाएगा। इसके बाद हमने जी लिखना है। जी के लिए हमने 2 डैश और एक डॉट लिखना है, तो हमारे पास जी लिख जाएगा। तो हमारे पास आज का डेली साइफर कोड लिख गया। टेक द प्राइस पर क्लिक करें और अपना 1 मिलियन हासिल करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल।